हेलो डियर फ्रेंड्स, अभी मैं चिड़िया के लिए मैं ये मूंग के दाल में देता हूँ हर रोज़। यहाँ पर दे देता हूँ और चिड़िया के खा देता है यहाँ। तो आप लोग भी दीजिएगा, क्योंकि उस लोग को इतना खाने को नहीं मिलता है। अगर आप ऐसे दिए तो आपका बुध ग्रह अच्छा होगा। हर रोज़ दीजिएगा ऐसे।